जय हिंद दोस्तों। कैसे हैं आप सभी लोग। आशा करता हूं आप सभी ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे और मौज कर रहे होंगे। मैं अंकित एक बार फिर से आपके अपने YouTube चैनल वासुदेवा एजुकेशन में आपका स्वागत करता हूं। और आइए आज हम बच्चों लेके आए हैं आपके लिए सेमेस्टर 5th का एक और टॉपिक हृदय चक्कर, जो आपके कमेंट्स में अक्सर पूछा जाता है कि हार्ट साइकिल क्या होता है। तो इस हार्ट साइकिल की बात करेंगे। इससे पहले हमने बहुत से हार्ट से रिलेटेड टॉपिक बात कर चुके हैं। एक बार उधर जाकर के देखिएगा, प्रीवियस वीडियो को जरूर देखिए। आपको धीरे धीरे टॉपिक की वाइज समझ आ जाएगी कि टॉपिक क्या कह रहा है हमारे पास में। दूसरी बात, अगर इनसे रिलेटेड अगर आपको नोट्स चाहिए तो आप हमारे व्हाट्सएप चैनल पर संपर्क कर सकते हैं, जहां टीम आपके लिए अवेलेबल है। वो आपको बता देगी कि कैसे नोट्स आपको मिल जाएंगे। तो शुरू करते हैं अपना लेक्चर आज का। और जहां हमने सबसे पहले बात की है, सबसे पहले हमने बात की है बेटा हार्ट साइकिल की। किसकी बात कर रहे हैं? हार्ट साइकिल की बात कर रहे हैं, हृदय चक्कर की बात कर रहे हैं कि एक्चुअली में हृदय चक्कर होता क्या है। तो हम बताएं कि शरीर का सबसे व्यस्त अंग अगर कोई है, शरीर का सबसे व्यस्त अंग अगर कोई है, व्यस्त अंग अगर कोई है बेटा, तो वो कौन है अपने पास में? हार्ट है। वो क्या है? हार्ट है। और ये जो हार्ट है ना, ये हार्ट जो है 24 आवर्स बिना रुके काम करता है, कभी नहीं रुकता, चलता रहता है। और जब ये चलता है ना, तो इसके अंदर कई परिवर्तन होते हैं। और ये परिवर्तन दो प्रकार के होते हैं। एक परिवर्तन जो होता है ना, उसे तो हम कहते हैं विश्राम प्रावस्था, उसे तो हम कहेंगे बेटा विश्राम प्रावस्था। और दूसरा जो रहेगा उसे हम कहेंगे संकुचन प्रावस्था। क्या कहेंगे? संकुचन प्रावस्था। क्लियर बात है। उसी प्रकार इस विश्राम प्रावस्था को हम नाम देंगे अनुशिथिलन। क्या नाम देंगे? अनुशिथिलन नाम देंगे। और संकुचन प्रावस्था को हम नाम देंगे परकुंचन प्रावस्था। क्लियर बात है बेटा? ध्यान से समझो। एक विश्राम प्रावस्था जिसे अनुशिथिलन कह रहे हैं, एक संकुचन प्रावस्था जिसे हम परकुंचन कह रहे हैं। अच्छा, अनुशिथिलन को बेटा हम लिखेंगे डायस्टोल। क्या लिखेंगे? डायस्टोल लिखेंगे। और इस संकुचन को हम लिखेंगे बेटा सिस्टोल। जब रक्त दाब की हमने बात की थी तो वहां पे डायस्टोल और सिस्टोल दोनों की बात की थी। अब ये जो अनुशिथिलन है, ये जो परकुंचन है, या ये डायस्टोल जो है, या ये सिस्टोल जो है, यही हमारे पास में हार्ट साइकिल को चलाती है। यानी कि हम कहेंगे यहां पे कहें कि एक हृदय चक्कर को पूरा होने में, एक हार्ट साइकिल को पूरा होने में हमें करीब 0.8 सेकंड का समय लगता है। कितने का समय लगता है? 0.8 सेकंड का। तो बेटा ये साइकिल कैसे बनेगा हमारे पास में? ये कुछ इस प्रकार का साइकिल बनेगा। अब आप कहोगे 3 हिस्सों में बांटेंगे क्या? नहीं, हम इसे 4 हिस्सों में बांटेंगे, लेकिन मैं 3 में बता रहा हूं। इसको मैं दे रहा हूं पूर्ण शिथिलन, इसको नाम मैं दे रहा हूं बेटा पूर्ण शिथिलन। पूर्ण शिथिलन का मतलब है कंप्लीटली विश्राम अवस्था की बात, जब ये रेस्टेड पोजीशन में होता है उसकी बात कर रहे हैं। यहां मैं लिखूंगा बेटा आलिंद परकुंचन। क्या लिखूंगा? आलिंद परकुंचन लिखूंगा मैं यहां पे। और यहां मैं लिखूंगा निलय परकुंचन। क्या लिखूंगा? निलय परकुंचन लिखूंगा। इस पूर्ण शिथिलन का जो समय है, ये पूर्ण शिथिलन का जो समय है बेटा वो 0.4 सेकंड है। आलिंद परकुंचन का 0.1 सेकंड है। वही निलय परकुंचन की बात करूं तो 0.3 सेकंड है। और दोनों को जब मैं ऐड करता हूं, या पूरे हार्ट साइकिल को मैं निकालूं, तो मैं 0.4 सेकंड में 0.1 सेकंड और प्लस में 0.3 सेकंड ऐड करके 0.8 सेकंड निकालता हूं मैं। तो ये हमारे पास में एक हार्ट साइकिल का डायग्राम हो जाएगा। अब ये कैसे काम कर रहे हैं उनकी बात करते हैं। तो हम इन्हें 4 भागों में बांटते हैं। और वहां पे सबसे पहले आता है आलिंदों का।
आलिंदों का अनुशिथिलन। सबसे पहले आ रहा है बेटा अपने पास में आलिंदों का अनुशिथिलन, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट आएगा हमारे पास में बेटा आलिंदों का प्रकुंचन। क्या आ रहा है? आलिंदों का प्रकुंचन। तीसरा पॉइंट आ रहा है बेटा हमारे पास में नीलों का प्रकुंचन। क्या आ रहा है? नीलों का प्रकुंचन। और अंतिम 4 अवस्था जो रहेगी वो हमारे पास में इनकी विपरीत हो जाएगी, नीलों का अनुशिथिलन। नीलों का अनुशिथिलन। क्लियर बात है? अब देखो इस आलिंदों के अनुशिथिलन लगेगा हमारे पास में 0.7 सेकंड का। कितना समय लगता है? 0.7 सेकंड का समय लग रहा है। आलिंदों के प्रकुंचन में 0.1 सेकंड का समय लगता है। 0.1 सेकंड का समय लग रहा है। नीलों के प्रकुंचन में लगेगा बेटा 0.3 सेकंड का समय। और वहीं नीलों के अनुशीतलन में जो समय लगेगा वो लगेगा बेटा 0.5 सेकंड का समय। यानी कि टोटल हमारे पास में ये समय लग रहा है। अब आप कहोगे सर 7 और 5 तो हमने देखा ही नहीं, हमने 4 देखा है। तो आलिंदों का अनुशीतलन और नीलों का अनुशीतलन दोनों को मिलाकर के हमने बेटा पूर्ण शिथिलन लिखा है। और इस पूर्ण शिथिलन को फिर हमने 0.4 के अकॉर्डिंग देखा है। तो शिथिलन दोनों आ गए वहां पे, आलिंदों का भी आ गया और नीलों का भी आ गया। अब सुनो, आलिंदों के अनुशिथिलन में क्या होगा बेटा? आलिंदों के अनुशिथिलन में क्या होगा? राइट एट्रियम, राइट एट्रियम व लेफ्ट एट्रियम, राइट एट्रियम व लेफ्ट एट्रियम, इसमें आएगा ब्लड। तो राइट एट्रियम में तो कौन सा आएगा बेटा? राइट एट्रियम में तो आएगा अशुद्ध रक्त। और लेफ्ट एट्रियम में क्या आएगा बेटा? शुद्ध रक्त। क्लियर बात है? इस अनुशीतलन में क्या होगा? राइट एट्रियम में अशुद्ध रक्त आएगा, लेफ्ट एट्रियम में शुद्ध रक्त आएगा। भर गया रक्त यहां पे। अब जब भरेगा तो इनके ऊपर क्या लगेगा? आलिंदों की दीवारों पर दबाव लगेगा। और जब दबाव लगेगा ना तो फिर प्रकुंचन स्टार्ट हो जाएगा। क्या स्टार्ट होगा? प्रकुंचन। और जैसे ही प्रकुंचन स्टार्ट होगा बेटा, जैसे ही प्रकुंचन स्टार्ट होगा तो राइट एट्रियम का तो कौन सा कपाट है? ट्राइकैस्पिड। और लेफ्ट के पास में कौन सा था? बाइकैस्पिड, जिसे अपन ने मिट्रल कपाट भी कहा था। ये दोनों क्या हो जाएंगे? खुल जाएंगे। ये दोनों खुल जाएंगे और ब्लड जो होगा वो किस में आ जाएगा? एक तरफ से तो आ जाएगा राइट वेंट्रिकल में और दूसरी ओर से आ जाएगा बेटा लेफ्ट वेंट्रिकल में। अब राइट में कौन सा आया? राइट में आया बेटा अशुद्ध रक्त। और लेफ्ट में कौन सा आया बेटा? शुद्ध रक्त। ये भर गया दोनों आराम से। राइट वेंट्रिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल अशुद्ध और शुद्ध रक्त से भर गए। यहां आलिंदों का प्रकुंचन जैसे ही खत्म होगा, ट्राइकैस्पिड बाइकैस्पिड कपाट बंद हो जाएंगे। और जैसे ही कपाट बंद होंगे ब्लड पंप करना शुरू होगा। और जैसे ही आलिंदों का प्रकुंचन समाप्त होगा, नीलों का संकुचन प्रकुंचन शुरू हो जाएगा। और यहां पर क्या होगा बेटा? इस राइट वेंट्रिकल का जो अशुद्ध रक्त होगा ये तो किस में चला जाएगा? ये तो किस में चला जाएगा? पुल्मोनरी आर्टरी में। किस में जाएगा? पुल्मोनरी आर्टरी में। और शुद्ध रक्त है वो किस में जाएगा? हमारे पास में एरोटा में। किस में जाएगा? एरोटा में। और यहां पर भी क्या है? कपाट है। कपाट कैसा है बेटा? अर्धचंद्राकार। कैसा कपाट है? अर्धचंद्राकार कपाट। ये खुल जाएंगे और ब्लड इनके अंदर जाता जाएगा। और जैसे ये खत्म हो जाएगा तो फिर नीलों का अनुशीतलन समाप्त हो जाएगा। फिर 0.5 सेकंड का समय लेगा। फिर नीले वापस से क्या होना होगा? भरना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये पूरा प्रोसेस हमारे पास में चलता है किसमें? हर साइकिल में। इसको ऐसे डायग्राम के माध्यम से समझते हैं अपन कि हमारे पास में ये एक छोटा सा हृदय का डायग्राम हम बनाते हैं। ये हमारे पास में दो भागी हो गए, दो भागी हो गए। ठीक है, ये हमारा कौन सा है? राइट एट्रियम। ये कौन सा है? लेफ्ट एट्रियम। ये कौन सा है? राइट वेंट्रिकल। ये कौन सा है? लेफ्ट वेंट्रिकल। हो गया अपने पास में। अब यहां पर हमारे पास में क्या है? कपाट है। ये बाइकैस्पिड, ये सॉरी ट्राइकैस्पिड, ये बाइकैस्पिड। यहां से पुल्मोनरी आर्टरी निकल जाएगी और यहां से हमारे पास में क्या निकल गया बेटा?
एरोटा निकल गया। अब समझो सीधी बात, यहां ब्लड आएगा, यहां ब्लड आएगा, ब्लड आएगा तो भर जाएंगे दोनों के दोनों पोर्शन। ब्लड कौन सा आ रहा है यहाँ पे, अशुद्ध, यहां कौन सा आएगा, शुद्ध, भर गए आपस में। दीवार पे बोझ लगेगा, दबाव लगेगा, दबाव लगेगा, खोल देगा, खोलते ही वेंट्रिकल में आ जाएगा, इधर से लेफ्ट वेंट्रिकल में आ जाएगा। और उसके बाद में जब इनमें भर जाएगा तो इन पे दबाव लगेगा, तो ये पुल्मोनरी आर्टरी को दे देगा और ये किसको देगा, एरोटा को, और ये चला जाएगा। अब सुनो, ये जब खुला तो ये बंद भी तो होगा, ये जब खुला तो ये भी बंद होगा। वैसे ही पुल्मोनरी आर्टरी और एरोटा का भी खुलेगा और बंद होगा ना, तो इनमें दो धमनियां सुनाई देती। तो याद रखना, अगर ट्राइकैस्पिड, अगर ट्राइकैस्पिड व बाइकैस्पिड के अगर हमारे पास में कपाट बंद होते हैं, अगर कपाट बंद होते हैं, कपाट बंद होते हैं और बंद होने पर जो धमनी सुनाई देती है उसे हम कहते हैं लब। क्या कहेंगे, लब कहेंगे। और अगर हमारे पास में पुल्मोनरी आर्टरी अपने पास में एरोटा के कपाट बंद होते हैं, एरोटा के कपाट बंद होते हैं, तो हमारे पास जो ध्वनि सुनाई देगी वो हमारे पास में डुप के रूप में सुनाई देगी। डुप बोल दो या डुब बोल दो, इसके रूप में हमारे पास में सुनाई देती है। तो ये हमारे पास में हार्ट साइकिल का एक छोटा सा डायग्राम विथ थ्योरेटिकल पोर्शन कंप्लीट होता है, जहां हृदय ध्वनियों की बात भी हो जाती है। अगर हम हार्ट साइकिल के अंदर बात करें तो याद करो, देखो मैं वापस से एक बार आपको रिपीट करवाता हूं एक चीज। मैंने कहा था सबसे पहले रक्त किस में आएगा, राइट एट्रियम में। राइट एट्रियम से किस में आएगा, राइट एट्रियम से किस में आएगा अपने पास में, राइट वेंट्रिकल में। किसके थ्रू आ रहा है, ट्राइकैस्पिड के थ्रू। किसके थ्रू, ट्राइकैस्पिड वॉल्व के थ्रू। अब जब राइट वेंट्रिकल में आएगा तो फिर वहां से किस में जाएगा अपने पास में, लंग्स में। लंग्स में कौन लेके जा रहा है बेटा, लंग्स में कौन लेके जा रहा है, पुल्मोनरी आर्टरी। कौन लेके जा रहा है, पुल्मोनरी आर्टरी। अब लंग्स से किस में आएगा, लेफ्ट एट्रियम में, लेफ्ट एट्रियम में। और यहां पे कौन लेके आएगा, पुल्मोनरी, कौन लेके आएगा, पुल्मोनरी वेन। अब लेफ्ट एट्रियम से, लेफ्ट एट्रियम से, लेफ्ट एट्रियम से आएगी लेफ्ट वेंट्रिकल में। यहां कौन लेके आएगा, बाइकैस्पिड वॉल्व। कौन लाएगा, बाइकैस्पिड वॉल्व। अब लेफ्ट वेंट्रिकल से कहां जाएगी, एरोटा के अंदर। कौन लेके जाएगा, अर्धचंद्राकार कपाट। अगर यही नहीं खुलेगा तो कैसे जाएगा, नहीं जाएगा ना। और एरोटा, एरोटा, एरोटा से कहां जाएगा, सभी अंगों में जाएगा। कहां चला जाएगा, सभी अंगों में चला जाएगा। फिर अंगों से घूम फिर के आएगा, फिर किधर आ जाएगा, राइट एट्रियम। तो ये हमारे पास में साइकिल क्या होगा, चलता रहेगा। तो इसी के साथ में हार्ट साइकिल हमारा कंप्लीट होता है। नेक्स्ट में हम बात करेंगे नए टॉपिक की, हार्ट बीट की बात करेंगे। तो मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को दबा दीजिएगा, जिससे